मेरे एक्वेरियम में मिले ये मिनी अंगूर। इस टैंक के अंदर है बहुत सारे फिशेस, प्लांट्स और ये एप्पल स्नेल्स। और आज इन्हें खाना देने वक्त मुझे दिखा ये। मुझे पता नहीं था ये अंगूर जैसे दिखने वाली चीज क्या है और कुछ गड़बड़ है देख के मैंने दया को कॉल किया। हेलो दया। और मुझे दया से पता चला ये एप्पल स्नेल के अंडे हैं, जिसे स्नेल क्लच भी बोलते हैं। स्नेल फिशेस की तरह ब्रीड नहीं करते, वो अपने एग्स वाटर लेवल से थोड़ा ऊपर प्लेस करते हैं ताकि फिशेस इन्हें खा ना सके। और अभी इन दोनों स्नेल को मैंने टैंक क्लीनिंग पे लगाया है और इनका अपडेट चाहिए तो बताना मत भूलना।